Yeah, so we are telling that it is generating a language of a raised to m, b raised to n, where m is greater than 0 or n is also greater than or equals to 0. So this is how we derive a string and we convert it into a simple language. So ये अगर आपको याद होगा तो last lectures, last chapter में हमने ऐसे languages में से हमने automata और DFA वो सब solve किया था. So this was all about left linear, right linear grammar and derivations from the grammar. Now let us go through a simple examples. It says construct right linear grammar and left linear grammar for the language BA star. Now BA star is nothing but अपना BA closure. तो हमने वो last time देखा था कि closure कैसे करते हैं. तो start symbol is S and it gives BA closure. So it's a self loop for BA. So the right linear grammar for will be S tends to और right linear है मतलब ये जो non terminal symbol है वो right में होना चाहिए. So it will be B A and S. So it is B A S and it will give epsilon. एप्सिलन इसके लिए क्योंकि स्टार है यानी क्लोजर है एंड क्लोजर में एप्सिलन वैल्यूज आर इंक्लूडेड. एंड फॉर लेफ्ट लीनियर ग्रामर इट विल बी लाइक एस बी ए क्योंकि लेफ्ट लीनियर है तो दिस नॉन टर्मिनल सिंबल शुड बी ऑन द लेफ्ट. सो इट इज गिविंग एस बी ए एंड इट इज अ क्लोजर. या द नेक्स्ट एग्जाम्पल इज वेर वी आर कन्वर्टिंग राइट लीनियर ग्रामर टी एफ ए सॉरी डी एफ ए टू राइट लीनियर ग्रामर. यानी ये डी एफ ए आपको दिया हुआ है ये डायग्राम से आपको राइट लीनियर ग्रामर क्रिएट करना है. सो दिस इज द डी एफ ए. सो फर्स्ट विल डू इज रीनेमिंग द स्टेट्स. जैसा ये क्यू जीरो इज द इनिशियल स्टेट स्टार्ट स्टेट है उसको एस दिया है. देन यू कैन लेबल इज द वे यू वॉन्ट. सो आई हैव वी हैव टेकन हियर एज ए बी एंड सी. सो इफ यू सी एस ए बी एंड सी नाउ इट इज वेरी सिंपल टू राइट. You know that you have to convert it to right linear grammar. And as I have mentioned again and again, right linear मतलब ये जो non-terminal symbols है सारे, sorry this is the start symbol, ये जो non-terminal symbols है वो हमेशा right hand side पे होने चाहिए. यानी terminal symbols पहले आएंगे. So if you see S gives A and A, so S gives A and A. Also S gives B and B. So S is giving B and B. Then we come to next symbol as S का production is finished. Now we'll see non-terminal symbol A. A क्या production दे रहा है. So A is giving A and S. A is giving B, C. And also A is giving B. C over here. A is giving A, S. It is giving B and C. And it is also giving production B. सिमिलरली बी के लिए वी आर हैविंग बी एस वी आर हैविंग ए सी एंड ऑल्सो वी आर हैविंग ए दैट यू हैव टू राइट बिकॉज इट इज जनरेटिंग दैट लैंग्वेज. एंड सिमिलरली फॉर सी सी ए के लिए वी आर हैविंग बी बी ए सो दैट इज बी ए इट इज हैविंग ए बी सो इट इज ऑल्सो हैविंग ए बी. The set of variables are S, A, B, C. The set of terminal symbols are A and B. The start symbol is S. So this is how you are converting a DFA to your right linear grammar. See, this is the another example. Just a second. Yeah. Another example where the given DFA is over here and you have to convert it to the right linear grammar. Now over here D is the dead state and it can be removed. So DFA है. क्योंकि डेड स्टेट का मतलब नहीं है तो हमारा फाइनल डीएफए ऐसा बनता है. सो इससे हम क्या करेंगे नाउ दिस इज एस यू कैन टेक दिस इज ए एंड दिस इज बी यू कैन टेक बट यहाँ पे उन्होंने एज इट इज रख दिया हुआ है. सो विल टेक ए ए टेंड्स टू एप्सिलन बिकॉज इट इज द स्टार्ट स्टेट सो इट कैन ऑलवेज टेक एन एप्सिलन वैल्यूज. देन ऑल्सो ए गिव्स जीरो बी राइट लीनियर है तो ये नॉन टर्मिनल राइट हैंड साइड पे आएगा सो इट इज जीरो बी. Then A say no more productions. Now we'll go to B. B say we are getting 1C. So it is 1C. And B say we are also... Sorry. C say we are getting 0B. That's it. And C say we are also getting 0. That's it. You can also write 1 over here. So this is how we convert DFA to right linear grammar. Next we'll be converting right linear grammar to DFA. Yani aapko right linear grammar diya rahega. आपको उससे डीएफए कन्वर्ट करना है. सो सी दिस इज द प्रोडक्शंस गिवन. सो री राइटिंग द प्रोडक्शंस वी गेट एस टेंस टू बी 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 टेंस टू बी सी एंड ए बी बी टेंस टू बी है तो ये हमने यहाँ पे कंबाइन किया हुआ है ये बी को ऊपर लिया है
एंड सी टेंड्स टू ए, दैट्स इट. सो ये भी हमने सिर्फ यहाँ पे कंबाइन किया है. सो एडिंग द ट्रांजिशंस करस्पॉन्डिंग टू द ग्रामर, सो एस इज द स्टार्ट सिंबल, एस टेंड्स टू बी, सो एस ट्रांजिशन, एस मेक्स अ ट्रांजिशन टू बी व्हेन सिंबल बी, सो एस इज मेकिंग अ ट्रांजिशन टू बी विद सिंबल बी, सो ये बी भी हो गया. बी इज मेकिंग अ सिंबल, सॉरी ये गलत है, बी पे बी आना चाहिए, ए नहीं आएगा. वेट वेट वेट, ना करेक्ट, इट इज दिस, बी टेंड्स टू ए बी, सो बी ऑन इनपुट ए इज कमिंग बैक टू बी, दिस इज डन, दिस इज ऑलरेडी डन ओवर हियर, सॉरी. देन सी टेंड्स टू ए, सी टेंड्स टू ए, बी टेंड्स टू बी सी एंड बी टेंड्स टू बी सी, दैट इज ओवर हियर. सो दिस इज हाउ यू आर गिविंग. नाउ वॉट विल डू, क्योंकि ये डी एफ ए है, हमें ग्रामर में नहीं रखना है, इसके लिए वी आर री राइटिंग दिस स्टेज. सो विल रीनेम द स्टेज एज क्यू जीरो, क्यू वन, क्यू टू एंड क्यू थ्री. दिस इज द डेड स्टेट, नो फाइनल स्टेट, सॉरी. सी एडिंग अ स्टेट ई टू हैंडल एप्सिलॉन ट्रांजिशन, यानी नल ट्रांजिशन. सो हमने एक स्टेट ऐसे डी एफ ए में एड किया हुआ है, तो ये स्टार्ट सिंबल से डायरेक्ट यहाँ जा सकता है, ये अपने आप से डायरेक्ट यहाँ आ सकता है, नहीं तो ये स्टेट से या फिर ये स्टेट से जा सकता है, दैट्स इट. सो ये नल सिंबल्स यहाँ पे ऐड किए, क्योंकि सी इज ओनली गिविंग ट्रांजिशन ऑन ए, ऑन ट्रांजिशन टू बी इट विल गो टू द डेड स्टेट. सिमिलरली डी से ए भी कुछ भी आएगा तो वो जाएगा नल में या फेलियर में, एंड ए भी कुछ भी यहाँ पे आएगा तो रहेगा फेलियर में. एस में इफ यू सी प्रोडक्शन स्टार्ट्स विद बी, सो एस से अगर ए आया, स्टार्ट सिंबल ए आया, तो इट विल डायरेक्टली गो टू ई. So that is how they have converted. If you want, you can keep it like that, or I would tell you to rename it and give it apna Q0, Q1 color states. Now this is the next example. This you will have to solve it on your own. If any doubts in that, let me know. Because every example, if I'll explain, then you will not be solving it. So please solve it properly. Please go through it properly. And if in case of confusions, let me know. The next lecture we start with DFA to left linear grammar.